इस कफ सिरप खांसी की दवाई पीने से मध्य प्रदेश में 23 बच्चों की जान चली गई है। और इस दवाई को जब लैब में टेस्ट किया गया तो पता चला कि इस दवाई में डिथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा पाई गई है, जो कि ह्यूमन बॉडी के लिए टॉक्सिक होता है और इससे बच्चों की किडनी फेल हो रही थी। पर अब सभी राज्यों में इस दवाई पर बैन लगा दिया गया है। अब मध्य प्रदेश गवर्नमेंट तमिलनाडु गवर्नमेंट को दोषी बता रही है, क्योंकि ये दवाई वहीं पर बनी है और तमिलनाडु गवर्नमेंट एमपी गवर्नमेंट को। पर मुद्दे की बात तो ये है कि जब भी कोई ड्रग मार्केट में आती है तो सबसे पहले उसके स्टैंडर्ड सेट किए जाते हैं सेंट्रल ड्रग अथॉरिटी CDSCO से, एंड देन उस ड्रग को लाइसेंस देती है स्टेट ड्रग अथॉरिटी। तो फिर इस खांसी की दवाई को लाइसेंस कैसे मिला और क्या बेचने से पहले इसे टेस्ट नहीं किया गया था? अगर आपके घर पर भी ये कोल्ड नाम की कफ सिरप है तो इसे अभी फेंक देना। और इस पर आपका क्या कहना है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।